फ्रेंड्स, आज ये हमने लौंग का पानी बनाया है। तो इसमें हमने आधा कटोरी पानी ले लिया है और 8-10 कली लौंग की ले ली है। उसको हमने खलबट्टे में दरदरा कूट लिया है। आप चाहें तो बारीक पाउडर भी बना सकते हैं, लेकिन हमने दरदरा कूट लिया। अगर आपको बहुत ज़्यादा तेज़ से खांसी आ रही हो, खांसी रुकने का नाम नहीं ले रही हो, तो आप इस पाउडर को बना लीजिए और उबलते हुए पानी में डाल दीजिए। 2-3 बॉयल आने पर आप गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए। फ्रेंड्स, आप यकीन नहीं मानेंगे, ये इतना जल्दी खांसी को कंट्रोल करता है कि मैं आपसे क्या बताऊं। एक बार आप इस चीज़ को ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक